नमस्कार। बदलते मौसम, विशेषकर सर्दी में खांसी, जुकाम, बुखार और एलर्जी के चलते अस्थमा की बहुत दिक्कत होने लगती है कई लोगों को। अस्थमा की समस्या के चलते सांस में तकलीफ और खांसी बार बार आना, इस तरह की दिक्कतों से सामना करना पड़ता है। ऐसे में घरेलू कुछ उपाय किए जाएं तो बहुत जल्द राहत मिलने वाली रहती है। गाजर और पालक का रस मिला करके पिएं, बहुत फ़ायदा होगा। मेथी के दानों को उबाल लें, उसमें अदरक का रस और थोड़ा सा शहद डाल के रोज़ाना पिएं। अस्थमा की समस्या का काफ़ी हद तक समाधान होने वाला रहेगा। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मस्त रहें। थैंक यू।